क्या खांसी के साथ बलगम भी निकल रहा है? ऐसे समय में मदद करता है न्यूक्लाइड सिरप। इससे बलगम आसानी से बाहर निकल जाता है और सांस लेने में राहत मिलती है। इसका उपयोग ज्यादातर खांसी, सीने में जकड़न, बलगम जमने और सांस की तकलीफ में किया जाता है। इसे हमेशा डॉक्टर की सलाह के बाद ही लेना चाहिए। कभी कभी हल्की उल्टी, पेट दर्द या गले में जलन हो सकती है। बिना डॉक्टर की सलाह के लंबे समय तक न लें। छोटे बच्चों और गर्भवती महिलाओं को देने से पहले डॉक्टर की राय जरूरी है।